Hey guys, this is Hardik and this is हिमांशु। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो आज हम लोग जा रहे हैं हिमांशु के बाइक पे वीडियो बनाने, जो कि है हिमालयन, और उस पे लगा है ये एग्जॉस्ट, लाउडेस्ट एग्जॉस्ट। देखते फिर, और आप देख सकते हैं मेरे मोटो व्लॉगिंग सेटअप से, जो कि मैं हेलमेट पे कैमरा लगाऊंगा, तो उस एंगल से एंजॉय करिए आप। हम लोग जा रहे हैं पालघर। करता हूँ कि मैं मंथ में 3 ब्लॉग डालूँ। नया है वह। तो अभी हम लोग जा रहे हैं एटीएम में, बाद में पेट्रोल डलवा के सीधा पालघर। किधर? पालघर। हे कोणत्या एटीएम मध्ये? ये देखो हमारे रोड की कंडीशन। हिमांशु, रोड वो तो पूरे ख़राब हो चुके हैं। पालघर बोईसर का रोड देखेंगे तो पूरा ऑफ रोड बैच है, सिर्फ बीच बीच में अच्छे रोड थे। ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ कि सभी लोगों ने हिमालयन लेनी चाहिए, क्योंकि रोड की हालत देख के बाइक का मेंटेनेंस भी बहुत निकल रहा है आजकल। हिमालयन स्मूथली निकल जाती है, जैसे कि आप देख सकते हैं अभी। बाइक में फ्यूल लेवल थोड़ा कम है, और हमारे इधर का पेट्रोल पंप था वो बंद था। मी 80 बदलं रे, मला जरा 30 रुपये कमी दिली, 30 रुपये।
अभी हम लोग आ गए अपने निखिल भाई के शॉप पे, निक कस्टम्स। सो वो बताएंगे कि उनके यहाँ से ही वो एग्जॉस्ट डाला था, हिमांशु ने जो डाला है वो। सो ये अपने निक कस्टम, निखिल। वेलकम टू द निक कस्टम्स फ्रेंड्स। अपने यहाँ पे ऑल टाइप्स ऑफ एनी बाइक्स, एक्सेसरीज, स्पोर्ट्स एक्सेसरीज, साइलेंसर्स, एग्जॉस्ट, इंडिकेटर्स, एवरीथिंग। आप लोगों को कुछ भी चाहिए, ग्राफिक्स करवाना हो या फिर पेंटिंग, ग्राफिक्स, एवरीथिंग जो चाहिए आप इनसे कांटेक्ट करके मेरे पास आ सकते हो। तो आप लोग निखिल भाई को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, इधर आईडी आ रहा रहेगा। और ये हिमांशु चेन स्मोकर, नाम चेंज कर लिया है, नाम चेंज कर लिया है, द हिमालयन ब्लेंडर। सो इसका भी इंस्टा आईडी यहाँ कहीं तो आ रहा होगा, हिमालयन ब्लेंडर 0031। बहुत लंबा है बट मेरा है। सो अभी आप लोग हिमांशु के बाइक के थोड़े सिनेमैटिक शॉट्स एंजॉय करो और बाद में मैं वीडियो एंड कर दूंगा, नहीं तो कुछ शूट किया तो बाद में डाल दूंगा। सो होप करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और फॉलो करो। मुझे भी इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, मेरा हैंडल भी इधर आ रहा होगा किधर तो। सो दिस इज हार्दिक विथ हिमांशु साइनिंग ऑफ, बाय।